बहुत ही प्यारा मंज़र देख लीजिएगा। ये शांटल का इलाका है, शांटल का। और ऊपर देखें सारे बादल हैं, बहुत ही प्यारे। और ये देखिएगा यहाँ पे पानी जो है वो पत्थर से टकराता हुआ, और वहाँ पे दूर ऐसा लग रहा था जैसे कोई टॉर्टोइस यानी कछुआ बैठा हुआ हो। दूर से एक पत्थर है बड़ा बड़ा, और ये सारा बहुत ही प्यारा मंज़र। इसको अगर हम यहाँ से देखें तो ये आबशार है, ऊपर से आ रही है। और ये भी देखिएगा हमारा, ये बहुत प्यारे प्यारे मंज़र हैं, बहुत प्यारा मंज़र। माशाअल्लाह।